We are going to discuss about heart points and the sounds. So guys, in front of you can see that we have S1 sound. Guys, ये जो S1 साउंड होती है बहुत ही लाउड एपेक्स पे सुनाई पड़ती है और ये मिट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोज होने पे आपको सुनने को मिलती है। जो S2 साउंड होती है दिस इज ऑल्सो लाउड एट द बेस और ये आपके अयोर्टिक और पल्मोनिक वाल्व के क्लोज होने पे सुनने को मिलती है। देन वी हैव S3 एंड S4. गाइस S3 इट्स अ एक्स्ट्रा हार्ड साउंड जिसे हम S2 के बाद सुनते हैं और ये लब डब टा करके रिप्रेजेंट करती है। यूज वेल विद द पेशेंट ऑन द लेफ्ट साइड, यू विल बी इजिली लिसन दिस साउंड। S4 जो है गाइस इट विल हियर बिफोर S1, सो लब डब टा लब डब टा। एंड गाइस अगर हम पॉइंट्स की बात करें तो ये जो पॉइंट आप देख पा रहे हैं दिस इज पर्टिकुलरली द aortic point, this is a aortic point, okay? And if you talk about this point, this is particularly your pulmonic point, and then after you have this tricuspid and this one your mitral. और guys mitral valve पे ही आपको जो आपकी अपेक्स है फुल 1 मिनट के लिए आपको एपिकल पल्स बहुत इजीली सुनने को मिलती है।